So, beta, dear children, once again, good morning and welcome you all in this class, beta. And I'm quite hopeful you are doing well at home, studying hard, preparing for your exams as such also. So, continuing with our discussion, beta, as per our previous discussions, we were to have today the concept of our EMF of the cell, beta. EMF and potential difference of the cell, this we were to have, and we were had also to have the case of our internal resistance, beta. Internal resistance of the cell calculated as such, beta. So let us begin with this discussion as such. Imagine you are given a cell, a single cell is being given to you, and here we have an open key with us, and it is connected to some external resistor, say capital R, and we are making the connections as such as indicated. With this term as positive, this is terminal as negative, this is the key, and small r, let us imagine this to be the internal resistance of the cell. As long as we keep the key K open, on connecting the voltmeter across this cell, we will get the EMF of the cell, because in this case, we are not at all utilizing the current given by this particular cell. The cell is definitely having an EMF of say E. This is the case of your beta open circuit. Current in the circuit is zero, and electric potential across the two terminals, it happens to be equal to the EMF of the cell. Now let us consider the second situation. We have this cell as such, as this case was there. Then we connect this key K. After connecting the key K, imagine that this is the external resistor we are making use, and on once again having the potential measuring device connected across this, we will have the potential difference V across the terminals of the cell, beta. Once again, you can imagine that small r, this is the internal resistance of the cell. Dear children, when this cell will be supplying the current, this current I will flow in the circuit as indicated with the help of this arrowhead. Internal resistance small r, external resistance capital R, EMF of the cell, potential difference, and we know that aapka jo electric current hai, this is equal to V upon R effective. This is well known to us. Here, this is external resistor, and small r being the internal resistance of the cell, your R effective, it will be equal to external resistor plus internal resistance of the cell. And when you substitute it over here, electric current in this case, this is your general relationship I was talking about. This is not meant for this particular only. This is the general relationship for the current, that current is equal to EMF divided by the resistance, or voltage divided by the resistance. Now over here, when we apply the situation in this case, in this situation rather, I will be equal to EMF is E divided by your capital R plus small r being the effective resistance, and V maximum potential difference aapka EMF ke barabar already hai. So our E, it will happen to be equal to I into capital R
प्लस दिस स्मॉल आर, तो मल्टीप्लाई इस टर्म को हमने क्रॉस मल्टीप्लाई रादर किया. लेट अस ओपन दिस स्मॉल ब्रैकेट वंस अगेन. इट विल बी आई आर प्लस आई इंटू स्मॉल आर. नाउ फोकस ऑन दिस टर्म आई इंटू आर. यू अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ वेल नो दैट वी इज इक्वल टू आई इंटू आर. सब्स्टिट्यूट इट ओवर हियर. यूर ई इट विल बी इक्वल टू वी प्लस आई इंटू आर. बेटा नाउ बेटा लेट अस रीअरेंज द टर्म्स अ लिटिल बिट मोर. और ऑन रीअरेंजिंग आई कैन से दैट वी इज इक्वल टू ई माइनस आई इंटू आर. बेटे यू कैन सी दिस रिलेशनशिप बेटे ओवर हियर. When the circuit is open circuit, as we were having over here, when the circuit is beta open, you know that electric current flowing will be zero. This is the special case one applied to this situation. When the electric current will be zero, substitute it over here, V will be equal to E, and this term will become equal to zero. Or we will say that in this case, the potential difference is equal to the EMF, or EMF is nothing but the maximum value of the potential difference across the terminals of the cell when no current is drawn from it or when the circuit is open circuit. Then in the case of second situation, once again imagine for the second case that when the circuit is closed circuit, we will be seeing that in this case, I will be non-zero. And when I will be non-zero, substitute it over here, V will be equal to your E. Bete. So we will say that V, aapka jo hai, E ke barabar, sorry, nahi aayega. It will not be equal to E. Rather, V, it will be less than beta E. Or V, aapka E se kam aayega, less aayega. In this manner, हम कह सकते हैं कि when our circuit is closed circuit, EMF in comparison to the voltage or the potential difference is more, and as a result of that we can get this type of arrangement. Now बेटे once again let me concentrate over here in order to discuss this further as such. Let us with a focus. We will be over here relating the internal resistance of the cell also. That how we can calculate the internal resistance of the cell in continuation with this concept beta. So in order to calculate the internal resistance of the cell, we will be saying that beta, when we have our V, potential difference V to be equal to I into capital R, and I, this is equal to your, you just were calculating this I, it is there present with you, it is equal to E upon R plus small r into capital R, it is there. Ab inko bete terms ko rearrange karenge, we will on rearranging get that I into capital R plus small r is equal to E into R beta. So we will be presently having with us that beta, your small r is needed to be calculated over here. I E upon R plus R, ye V hona chahiye bete yahan pe. It should not be I because we are substituting for I beta. So, ये चीज आपके पास बेटे बन जाती है. इनको टर्म्स को जब आप रीअरेंज कर लोगे, कैपिटल आर प्लस स्मॉल आर इट इज इक्वल टू ई इंटू आर अपॉन वी हो जाएगा. स्मॉल आर इट इज नीडेड ओवर हियर. स्मॉल आर इज इक्वल टू ई इंटू आर अपॉन वी माइनस आर बेटे. और जब आप वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे देन आपके पास रिलेशनशिप यहां पे निकल आएगा दैट स्मॉल आर
this is equal to your capital R को बेटे कॉमन लिया जा सकता है. इट विल बी यूर ई अपॉन बी माइनस वन बेटा. सो ये बेटे तरीका है आपका इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ द सेल को कैलकुलेट करने का. सो बेटे डियर चिल्ड्रन बिफोर आई प्रोसीड फर्दर भवनीत बेटा यू आर यू कैन टेल वेदर इट इज क्लियर और नॉट बेटा. भवनीत विमांक जसकरण मेहर मयंक यस सर. बेटे जसकरण क्लियर सर. बेटे साथ साथ काम कर रहे हो लिख के थोड़ा बहुत की नहीं जसकरण? हाँ जी सर कर रहे. यशदीप बेटा? हाँ जी यशदीप. क्लियर सर? बिल्कुल क्लियर है. यस सर. ओके बेटा सारे स्टूडेंट्स बेटे जो भी क्लास में प्रेजेंट हैं अपना कॉपी पेन हाथ में रखेंगे साथ साथ इन पॉइंट्स को नोट करेंगे बेटा. सो दैट हमारा कोई भी जो है पॉइंट इन द एंड कंफ्यूजन में ना रह जाए या ऐसा ना हो कि हम बाद में कहें कि पता नहीं वहां से कौन सा स्टेप कैसे हो गया था. सो बेटे ये एक आपका जनरल तरीका था इंटरनल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करने का, ईएमएफ और पोटेंशियल डिफरेंस को रिलेट करने का एंड ऑल दैट बेटा. अब आइए बेटे अब आगे जो इम्पोर्टेंट हमारा कंसेप्ट है इस चैप्टर में दैट इज रिलेटेड टू योर सेल्स बेटा, और रादर ग्रुपिंग ऑफ द सेल्स कैसे किया जाता है और ग्रुपिंग हम क्यों सीरीज में और क्यों पैरेलल में ग्रुपिंग करते हैं, और बेटा फर्दर मोर आप जब ग्रुपिंग कर लेते हो उस पर्टिकुलर ग्रुपिंग के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस वगैरह की टर्म्स में हम बात करेंगे. सो आइए बेटे सबसे पहले लेट अस हैव ग्रुपिंग ऑफ सेल्स बेटे. ग्रुपिंग ऑफ द सेल्स में हम सबसे पहले सीरीज ग्रुपिंग की बात करेंगे सीरीज ग्रुपिंग में. और सपोज वी हैव वन सेल एंड वी हैव स्टिल एन अदर सेल, वी हैव स्टिल एन अदर सेल, सो ऑन. वी हैव एन सेल्स कनेक्टेड इन सीरीज एंड इमेजिन कर लीजिए दीज आर ऑल आइडेंटिकल सेल्स. ई एम एफ इसका भी ई है, इसका भी ई है, इसका भी ई है, इसका भी ई है. दिस इज अ स्मॉल आर इंटरनल रेजिस्टेंस. हर एक सेल का स्मॉल आर है, आइडेंटिकल सेल्स हैं तो इट विल बी स्मॉल आर इन ईच एंड एवरी केस. और यहाँ पे हमने अपना एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कैपिटल आर कनेक्ट कर रखा है इन दिस वे बेटे. ये आपका बेटे सीरीज ग्रुपिंग का बेसिक सर्किट है. एन आपके पास सेल्स हैं, एन इज द नंबर ऑफ सेल्स यू हैव कनेक्टेड बेटा. एक सेल का ईएमएफ ई है तो व्हेन द सेल्स आर कनेक्टेड बेटे इन सीरीज नेट ईएमएफ जो है इट विल बी एन इनटू ई. एन इनटू क्यों ई हुआ? ई प्लस ई प्लस ई प्लस ई एन टाइम्स. जब भी आप सेल्स को सीरीज में कनेक्ट करते हो आपकी वोल्टेजेस डायरेक्टली ऐड हो जाया करती हैं. दैट इज व्हाट वी आर मेकिंग यूज ओवर हियर बेटा. और आपका नेट इंटरनल रेजिस्टेंस दिस इज बेटा स्मॉल आर प्लस स्मॉल आर प्लस स्मॉल आर एन टाइम्स. इट विल बी इक्वल टू एन इनटू स्मॉल आर. एंड इफेक्टिव रेजिस्टेंस की बात कर लीजिए. अब आपकी इफेक्टिव रेजिस्टेंस कितना हो गया? एन इनटू आर प्लस कैपिटल आर. और आपका सर्किट में करंट जो है दैट इज इक्वल टू द रेशियो ऑफ नेट ईएमएफ एंड करंट सॉरी रेजिस्टेंस. नेट ईएमएफ आपका एन इनटू ई और नेट रेजिस्टेंस आपका कैपिटल आर प्लस एन इनटू आर के बराबर आपको मिल गया बेटा. हमेशा याद रखिए जब जब आपको अपने सर्किट में मैक्सिमम वैल्यू ऑफ ईएमएफ चाहिए तब तब आप अपने सेल्स को
सीरीज ग्रुपिंग में कनेक्ट करोगे। मैं रिपीट करूंगा, जब आपको ईएमएफ मैक्सिमम चाहिए तब आप सीरीज कनेक्शन यूज करोगे, अदरवाइज नहीं करोगे, इसकी और भी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी नहीं तो। अब आइए देखें स्पेशल केसेस में, अगर आपका कैपिटल आर जो है इट इज फार मोर देन एन इंटू आर, तो आप इस टर्म को छोड़ सकते हो, और आपका आई जो है इट विल बी एन इंटू ई अपॉन कैपिटल आर, और आपके सिंगल सेल के करंट का एन टाइम्स करंट आपको मिल जाएगा। और अदरवाइज अगर आपका कैपिटल आर काफी छोटा है एन इंटू स्मॉल आर के कंपेरिटिवली, तो आपका जो आई होगा इट विल बी एन इंटू ई अपॉन, इसको छोड़ दीजिए, एन इंटू आर हो जाएगा। सो आई विल बी इक्वल टू ई एम एफ ऑफ द सिंगल सेल डिवाइडेड बाई द इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ द सिंगल सेल बेटा। सो बेटा दिस इज कॉल्ड यूर सीरीज ग्रुपिंग ऑफ द सेल्स बेटे। सीरीज ग्रुपिंग में वंस अगेन याद रखिए, हमेशा आप जितने भी सेल्स को कनेक्ट कर रहे हो इनको एंड टू एंड कनेक्ट कर देना है। और हमने सीरीज कॉम्बिनेशन यूज कब करना है, कहाँ पे करना है, जब जब आपको मैक्सिमम ईएमएफ चाहिए होगी तब तब आप इनको सीरीज में कनेक्ट करोगे, अदरवाइज नहीं करोगे बेटा। आइए बेटे अब बिफोर प्रोसीडिंग फर्दर, मेहर एंड मयंक, इज इट क्लियर बेटा? यस सर। ऑल क्लियर पुत्र? हाँ जी सर। चलिए फिर बेटे इसके बाद पैरेलल ग्रुपिंग की बात करेंगे, देन मिक्स्ड ग्रुपिंग करके हम अपना टॉपिक फिनिश करेंगे बेटा। सो लेट अस हैव पैरेलल ग्रुपिंग ऑफ द सेल्स बेटा। पैरेलल ग्रुपिंग कब करते हैं, क्यों जरूरत पड़ती है, लेट अस कंसंट्रेट अपॉन पैरेलल ग्रुपिंग। पैरेलल ग्रुपिंग में हम बेटा सेल्स को इस तरीके से कनेक्ट किया करते हैं, दिस इज सिंगल सेल और ये इसका इंटरनल रेजिस्टेंस मैं सेपरेटली शो कर देता हूं, एंड हेयर सेकंड सेल विद इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर, एंड हेयर थर्ड सेल विद इंटरनल रेजिस्टेंस अगेन स्मॉल आर, और ऐसे करते करते आपने एन सेल्स जो हैं ये कनेक्ट कर रखे हैं एसच, और ये सारे के सारे आपने बेटा पैरेलल में इनको कनेक्ट कर रखा है एक दूसरे के साथ, एक एंड पे इनका एक एंड है कॉमन एंड, दूसरे एंड पे सारे सेल्स का कॉमनली सेकंड एंड आपने यूज कर रखा है। एंड हेयर वी हैव एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कैपिटल आर कनेक्टेड टू द कॉम्बिनेशन इन दिस मैनर बेटा। और बच्चों इसको मैं मार्क कर देता हूँ, ई एम एफ ई है, इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर है, ई एम एफ ई है, ये स्मॉल आर है, एंड ऑल दैट। अब बेटे थोड़ा सा कंसंट्रेट करिए, जब जब आप अपने सेल्स को पैरेलल ग्रुपिंग में अटैच करते हो आपका ई एम एफ जो है, क्योंकि सारे सेल्स पैरेलल में जितना वोल्टेज मैक्सिमम एक सेल का उतना ही रहेगा। अब देखो सेल्स आपके सारे आइडेंटिकल हैं, हरेक का ई एम एफ ई के बराबर है, सो वी विल से दैट बेटा नेट ई एम एफ जो है आपके कॉम्बिनेशन का इट विल स्टैंड टू बी इक्वल टू कैपिटल ई ओनली। और एक सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर है, एन सेल्स हैं पैरेलल में कनेक्टेड हैं, तो आपका वन बाई आर इफेक्टिव कितना बनेगा, वन बाई आर प्लस वन बाई आर प्लस सो ऑन एन टाइम्स आ जाएगा, एंड इट विल बी योर एन अपॉन आर, एंड आर इफेक्टिव जो होगा इट विल बी स्मॉल आर अपॉन एन बिटे। ये चीज आपके पास आर इफेक्टिव आपको मिल गया, लेकिन आप एक्सटर्नल रेजिस्टर को भी जब देखोगे तो आपका टोटल रेजिस्टेंस कितना बन जाएगा, आर इफेक्टिव कितना हो जाएगा, इट विल बी कैपिटल आर प्लस आर इफेक्टिव बिटे, इनको दोनों टर्म्स को ऐड कर लीजिए। सो आर इफेक्टिव जो है इट विल बी कैपिटल आर प्लस स्मॉल आर अपॉन एन, रीअरेंज कर लो टर्म्स को, आर इफेक्टिव आपके पास जो है एन आर प्लस स्मॉल आर अपॉन एन आपको मिलेगा। और देखो इफेक्टिव रेजिस्टेंस आपके पास है, नेट ईएमएफ आपके पास है, तो करंट निकल जाएगा,
जो आपका कॉम्बिनेशन ये वाला करंट आई सप्लाई करेगा इस एक्सटर्नल रेजिस्टर के अक्रॉस, दैट आई विल बी इक्वल टू नेट वैल्यू ऑफ ईएमएफ अपॉन आर इफेक्टिव बेटा, और नेट वैल्यू ऑफ ईएमएफ आपका ई के बराबर ही है, इट विल बी एन इनटू आर प्लस स्मॉल आर अपॉन एन। ये रीअरेंजमेंट करने के बाद आपको दे देगा एन इनटू ई अपॉन एन इनटू आर प्लस स्मॉल आर। ये नेट करंट और आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन इस तरीके से आप देख सकते हो। यहाँ पे इम्पॉर्टेंट बात नोट करने वाली ये है कि हमें पैरेलल कनेक्शंस की जरूरत कब पड़ती है। डिनोमिनेटर को देखिए, आपका डिनोमिनेटर यहाँ पे काफी बड़ा है, इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो ये सिचुएशन है, इस सिचुएशन में यहाँ पे आपका n न्यूमिनेटर में भी आ रहा है, और इन दिस केस बेटे अगर मैं स्पेशल केसेस की पहले चलो बात कर लूँ, केस वन ले लूँ अगर, कि आपका जो स्मॉल r है इट इज फार लेस देन कैपिटल R, तो आप इसको छोड़ दोगे, I आपका जो है n इंटू e अपॉन n इंटू r हो जाएगा, I विल बी इक्वल टू ई एम एफ ऑफ द सिंगल सेल डिवाइडेड बाई द एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। लेकिन सेकेंड सिचुएशन की जब हम बात करेंगे, आपका कैपिटल R फार मोर देन है लेस देन है स्मॉल R से, तो आप इस टर्म को छोड़ सकते हो और आपका जो करंट है इट विल बी n टाइम्स करंट ऑफ दिस, आपने कैपिटल R को छोड़ दिया है, ये चीज बन जाएगी, तो ये आपको मैक्सिमम करंट मिल जाएगा। सो बेटे मैं बात कर रहा था कि पैरेलल कॉम्बिनेशन क्यों यूज करेंगे, कब यूज करेंगे। हमेशा याद रखिए, आप पैरेलल कॉम्बिनेशन सर्किट में तब अडॉप्ट करेंगे जब आपको करंट की वैल्यू मैक्सिमम चाहिए होगी। जब आपको ईएमएफ मैक्सिमम चाहिए था तब आपने सीरीज में कनेक्ट किया। सीबीएसई वन मार्क क्वेश्चन पूछता है कई बार, व्हाई डू वी कनेक्ट द सेल्स इन सीरीज और व्हेन डू वी कनेक्ट द सेल्स इन सीरीज। वी कनेक्ट ऑल द सेल्स इन सीरीज कॉम्बिनेशन और सीरीज ग्रुपिंग व्हेन वी वांट टू हैव मैक्सिमम ईएमएफ इन द सर्किट, एंड वी कनेक्ट ऑल द सेम आइडेंटिकल सेल्स इन पैरेलल व्हेन वी एक्सपेक्ट द करंट टू बी मैक्सिमम इन द सर्किट। और तीसरी बात, जब आपको पावर मैक्सिमम चाहिए होता है तब आप मिक्स्ड ग्रुपिंग यूज किया करते हैं। आइए देखें वो भी। सो आई होप कि ये क्लियर होगा बिफोर आई प्रोसीड फर्दर। भीमांक, भीमांक, यस सर, इज इट ऑल क्लियर? सर ऑल क्लियर। साथ साथ लिख रहे हो कि नहीं? सर लिख रहे हैं। थोड़ा थोड़ा बेटे काम करते जाना है साथ साथ, सो दैट हमारा कोई भी पॉइंट अनडिस्कस्ड ना रह जाए और आपको ये ना फील हो कि हमारा ये पॉइंट अच्छे से क्लियर नहीं हुआ या रह गया या जो भी है। सो अकॉर्डिंगली अपना काम करते चले जाइए। आइए बेटे आगे हमारे पास है मिक्स्ड ग्रुपिंग ऑफ द सेल्स बेटा। मिक्स्ड ग्रुपिंग, मिक्स्ड ग्रुपिंग में आपके पास एक सेल ये आ गया, दिस इज एन अदर सेल, दिस इज एन अदर सेल, करते करते आपने एन सेल्स कनेक्ट किए हैं। ये दूसरा रो आ गया और अगेन इसमें भी एन सेल्स हैं। ऐसे करते करते आपने एम रोज जो हैं ये बना रखी हैं, और ये आपका सारे का सारा कॉम्बिनेशन है। इसको आपने एक एक्सटर्नल रेजिस्टर के क्रॉस कनेक्ट किया है दिस वे। ये आपका सारा एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कैपिटल आर है बेटा। अगर मैं मार्किंग कर दूं बाकी के सारे सेल्स की, वी विल हैव ईएमएफ ई इंटरनल रेजिस्टेंस, ईएमएफ ई इंटरनल रेजिस्टेंस, एंड देयर आर एन सेल्स ओवर हियर बेटा इन सिंगल, एन सेल्स इन वन रो, एंड देयर आर एन रोज। दिया लीव दिस क्लास, दिस इज नॉट मेंट फॉर यू बेटा। देयर आर स्मॉल एम रोज इन टोटल। दिया 11th बी क्लास, लीव दिस क्लास, दिस इज नॉट मेंट फॉर यू बेटा।
इस केस में नेट ईएमएफ जो होगा आपका बेटा, नेट ईएमएफ जो है एन टाइम्स ई के बराबर है, बिकॉज एन सेल्स आपने कनेक्ट कर रखे हैं। एक का रेजिस्टेंस आर है, दूसरे का आर है, तीसरे का आर है, एनथ का आर है, पूरी रो का इंटरनल रेजिस्टेंस जो है एन इंटू आर हो गया, टोटल एम के बराबर रोज हमने मैनेज कर रखी हैं। सो वन बाई आर इफेक्टिव, इफेक्टिव इंटरनल रेजिस्टेंस की ही प्रेजेंटली बात कर रहे हैं। इट विल बी इक्वल टू वन अपॉन एन आर प्लस वन अपॉन एन आर सो ऑन, इट इज एम टाइम्स बेटा। सो वन अपॉन आर इफेक्टिव जो होगा इट विल बी एम अपॉन एन इंटू आर, एंड आर इफेक्टिव जो है इट विल बी एन इंटू आर अपॉन स्मॉल एम। तो ये आपके पास बेटी इफेक्टिव रेजिस्टेंस, सिर्फ इंटरनल रेजिस्टेंस की बात कर रहा हूं, वो बना। अब आप अगर करंट निकालना चाहते हैं, आई निकालना चाहते हैं, इट विल बी इक्वल टू ई एम एफ नेट डिवाइडेड बाई एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, ये वाला, ये बाकी इंटरनल के साथ सीरीज में है, इट विल बी एन इंटू आर अपॉन एम। आइए एलसीएम में ले लेता हूं, इट विल बी एन इंटू एम इंटू ई अपॉन एम इंटू आर प्लस एन इंटू आर, ये आ जाएगा। ये आपको बेटे करंट मिल गया अपने सर्किट में। अब हम ये चाहते थे कि हमारा करंट जो है इट शुड बिकम मैक्सिमम, और करंट को मैक्सिमम होने के लिए डिनोमिनेटर को मिनिमम होना पड़ेगा, एम आर प्लस एन आर। इसको बेटे मैं इस केस में कुछ इस तरीके से लिख सकता हूं, एम आर एंड प्लस यूर बेटा रादर माइनस एन आर, इन दोनों टर्म्स का स्केयर रूट करके मैं स्केयर कर देता हूं, और इसके साथ ही साथ मैं प्लस रूट एम आर एंड रूट एन आर इसका डबल ऐड भी कर देता हूं। वाई ऐड कर रहा हूं क्योंकि जब आप इसको खोलोगे ब्रैकेट को, इट विल गिव यू एम आर इसका स्केयर प्लस इसका स्केयर प्लस टू इनटू दिस टर्म माइनस, सॉरी नॉट प्लस, वो इसके साथ कैंसिल आउट होकर आपको ये दे दे, दैट इज वाई दिस टर्म इज बीइंग एडेड अप। तो अब आप क्या करिए, इसकी जगह पे ये जो आपका है ये सब्स्टिट्यूट कर सकते हो बेटा, और आपका करंट सर्किट में बन जाएगा जी, इट इज एन इंटू एम इंटू ई। इसको बेटे मैंने हटा दिया, इसकी जगह पे ये लिखूंगा एम आर रूट माइनस एन आर रूट इसका स्केयर प्लस टू एम आर एंड एन आर अंडर दी रूट। तो ये आपका आई मैक्सिमम कब होगा, जब ये जीरो हो जाएगा, और ये जीरो क्यों होगा, जब आपका एम आर एन आर के बराबर होगा। दिस इज द कंडीशन फॉर द करंट टू बिकम मैक्सिमम बेटे। आपने सारा डिस्कस कर रखा है ऑलरेडी, अब पता नहीं हम फोर्थ और फिफ्थ टाइम ये चीज रिवाइज कर रहे हैं। आई होप कि कोई दिक्कत आपको नहीं आई होगी, पहले भी नहीं आई होगी, अब भी नहीं आई होगी। इसके साथ रिलेटेड बेटे न्यूमेरिकल जरूर करके देखने हैं। सो दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड फॉर द डे बेटा। थैंक यू ऑल बेटा, और अपना काम करते जाइए। थैंक यू ऑल बेटे।